दोस्तों, इंडिया का नेशनल बर्ड तो मोर है और नेशनल एनिमल रॉयल बंगाल टाइगर है। ये बात तो आप सभी लोग जानते होंगे। बट क्या आपको पता है भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव कौन है? क्या आप इसके बारे में जानते हैं? तो चलिए इसका आंसर मैं आपको बताता हूँ। गंगा नदी में पाई जाने वाली डॉल्फिन भारत की राष्ट्रीय जलीय जीव है। यह एक बहुत ही दुर्लभ प्रजाति वाली डॉल्फिन है जो केवल भारत में और उसके आसपास के पड़ोसी देशों में ही पाई जाती है। पर्यावरण और वन मंत्रालय ने 18 मई 2010 को गंगा नदी डॉल्फिन को राष्ट्रीय जलीय जीव घोषित किया।